दोस्तों ये देखो, इन दोनों आदमी को बहुत जोर से भूख लगी होती है और इनके पास एक फुटी कौड़ी भी नहीं होती है और ये इस चाचा से 1 किलो जलेबी लेकर खाने लगते हैं। तभी ये आदमी कहता है, मुझे तो डर लग रहा है कहीं ये चाचा हम दोनों पर गरम तेल ना डाल दे। तभी ये आदमी कहता है, तुम टेंशन मत लो, पैसे कहीं ना कहीं से आ ही जाएंगे। तभी इस चाचा से एक लड़का कहता है, चाचा क्या आप 2 जलेबी फ्री में खिला सकते हो? तभी ये चाचा इसको धक्का देकर गिरा देता है और ये आदमी इस लड़के को बुलाकर कहता है, कहाँ चोट लगी है? तभी ये लड़का कहता है, बस थोड़ा सा हाथ पर लगी है। और इधर एक आदमी इन दोनों को देखकर सोचता है, ये तो कोई हाथ देखने वाला बाबा लग रहे हैं। अब आगे दोस्तों कुछ ऐसा होता है जिसे देखकर आपके होश उड़ जाएंगे, लेकिन उससे पहले है भगवान, जो कोई भी इस वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करेगा उसके माता पिता को हमेशा खुश रखना, और जो अपने मम्मी पापा के लिए ये भी नहीं कर सकता वो इस वीडियो से दूर ही रहना। और लास्ट में ये इसको हाथ दिखाकर 200 रुपया दे देता है।